हेलो, हाँ गाइस। तो आज हम बात कर रहे हैं पत्ते में जैक कैसे डालते हैं। तो आज हम डालने जा रहे हैं पत्ते में जैक। तो सबसे पहले पत्ते को हम बोर्ड में लगा लेंगे, बोर्ड स्टैंड में। अब हम स्टैंड में बोर्ड को लगाने के बाद अब उसमें पेस्ट डालेंगे। अब हम पेस्ट लगा दिया है। अब उसे हम हॉट गन की मदद से अब उसको निकालेंगे। तो हम अपनी हॉट गन स्टार्ट कर रहे हैं। आप हीटिंग और एयर देख लीजिए, इतने पे काम कर रहे हैं हम। और निकालने से पहले अपना माइक जो है उसे अच्छे से हीटिंग टेप से उसे कवर कर लेंगे, जिससे उसमें हीटिंग ना लगे। और आस्ते आस्ते से हम उस पर एयर देंगे, जिससे और कंपोनेंट हमारे हिले नहीं। तो कितने आराम से हमारा जैक निकल आया है। अब इसे हम ठंडा होने के बाद इसे बोर्ड में से निकाल लेंगे। निकालने के बाद इसके जो होल हैं उनको हम अच्छे से साफ़ करेंगे। ठीक है गाइस, अब उसे हम दोबारा से रिवॉल्विंग करेंगे जो प्रिंट है। अब हम इसके लिए जैक तैयार करेंगे। ये हमारा जैक है, इसका प्रॉपर जैक है एकदम। अब इसमें हम पेस्ट लगा के पहले इसके जो प्रिंट है उनको रिवॉल्व करेंगे। प्रिंटर रिवॉल्व होने के बाद उसे बहुत आसानी से जो हमारे जैक के जो खांचे हैं उनमें आसानी से हम जैक को फंसा देंगे। आप देख रहे हैं कितनी आसानी से हमारा जैक फंस गया है। अब इसे क्या करेंगे, इसे हम फिर से रिवॉल्व करेंगे। अब इसको रिवॉल्व करने के बाद अब सोल्डर कर देंगे इसको हम। तो हम पेस्ट डालेंगे। पेस्ट डाल दिया हमने। अब इसे हम सोल्डर करेंगे। चाहे तो आप नीचे से भी कर सकते हो।
तो गाइस देखा आपने किस तरीके से हमने जैक को मतलब डाला है। अब इसके जो प्रिंट हैं उनको सोल्डर करेंगे हम। सोल्डरिंग करने के बाद सारे प्रिंट को अच्छे से चमकाएंगे, अच्छा सा प्रिंट हो जाए उन पर। और देखो गाइस कितने अच्छे तरीके से हमारे जो जॉइंट हैं भर गए। और लास्ट में जो हमारा ये जो जैक का जो जॉइंट है उसे ज़रूर सोल्डर करें, जिससे क्या है उसको लॉक हो जाएगा अच्छे से, जिससे कस्टमर का ज़्यादा टाइम के लिए चलेगा अच्छे से। अब उसे हम साफ़ कर देंगे। ठीक है गाइस, तो आप देख रहे हैं किस तरीके से मतलब हमने ये पत्ते में जैक डाला है। तो थैंक यू गाइस, बस मेरे को यही बताना था पत्ते में किस तरीके से जैक डालते हैं, और बहुत आसान है पत्ते में जैक डालना। तो थैंक यू गाइस, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट कीजिए, और प्लीज़ अपने दोस्तों को शेयर कीजिए।